हेलो गाइस, आज जो मेरे पास प्रॉब्लम है ब्रेक से रिलेटेड है। ब्रेक मारने पे आवाज़ आ रही है तो कुछ फील करना। साथ में मैं एक ब्रेकर है मेरे पास, मैं उसमें गाड़ी थोड़ा सा चला लेता हूँ, देखता हूँ कि और भी कोई इशू लग रहा है क्या। ये राइट साइड से ही आवाज़ है और मैं हल्का हल्का ये सुन पा रहे हैं आवाज़। कुछ इस तरीके की आवाज़ आती है ब्रेक लगाने में। हल्का सा लगता है कि टायर आगे जा रहा है, ब्रेक लगाने पे टायर वापस आगे जा रहा है, फिर पीछे आ रहा है, आगे जा रहा है, पीछे आ रहा है। तो ये पार्ट है क्या फेलियर? तो मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ प्रॉब्लम किसकी है ये। तो सबसे पहले मैंने गाड़ी ये लिफ्ट उठा ली है चेक कराने के लिए आपको क्या पार्ट फेलियर है। और उठाने के बाद मैं आपको समझाऊँ अगर छोटी सी बात तो इस तरीके से। तो जब ये कैलिपर है, ब्रेक जब लगती है डिस्क पे तो क्या होता है कि मूव होना चाहिए, ऐसे टायर रुकना चाहिए पीछे, लेकिन इसमें क्या हो रहा है आगे जा रहा है, कहीं पीछे जा रहा है। तो होता क्या है कि पावर है, एक्सल से पावर आ रही है व्हील पे, और शॉकर हमेशा अपर बॉडी पे लगा होता है। शॉकर अपर बॉडी पे लगा हुआ है, तो नक्कल पे ओनली क्या लगा हुआ है कि एक्सल लगा हुआ है। लेकिन हमारी चेसिस का अगर देखें तो चेसिस पे हमारा एक क्रॉस लगा हुआ है, क्रॉस के साथ में हमारा आर्म दिया हुआ है। तो मेन पार्ट क्या है, हमारा आर्म है, क्रॉस से अटैच होता है आर्म, और आर्म को लगा हुआ व्हील पे। जब ब्रेक लगती है तो आर्म क्या है, ये मूव होने से रोकता है। अब ये जो आर्म है इसके अंदर भी कुछ अलग पार्ट लगा हुआ है। अलग पार्ट बताऊं तो इस टाइप का बुश लगा हुआ है, लेकिन ये दिखाता हूं मैं आपको। इसमें प्रॉब्लम है इसके आर्म के बुश की। तो आर्म का बुश जब फेलियर है, आज का आर्म का बुश जो फेलियर है उसकी वजह से क्या हो रहा है, जब ये ब्रेक का जो व्हील है, जब ब्रेक लगती है, डिस्क पकड़ करती है, तो ऐसे ऐसे मूवमेंट हो रहा है इसका। तो प्रॉब्लम इसके आर्म के अंदर है। तो कैसी लगी मेरी टेक्निकल वीडियो? और आप अगर इसी टाइप की टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच।